Kolkata. The cries of pain haven't yet subsided, but the truth about the colossal flyover tragedy is creeping out. For the last few days, the Trinamool Congress has done everything possible to pin the blame solely on the Hyderabad-based company, IVRCL. This is the matter of the company, IVRCL. IVRCL is the contractor. And I think government will take all proper action. It's a convenient strategy for the Trinamool. Focus on IVRCL and claim to know nothing about who the Hyderabad company's local subcontractors are. There were certain subcontractors who were said to be Trinamool, close to the Trinamool Congress, who were working there, getting the labourers, getting the local material for the construction. That is another charge, very serious charge. I don't have any idea, and I told you, to whom you have identified as a Trinamool or etc. activist, I don't have any idea. Whether they were subcontractors, sir? Many are saying they were subcontractors. I don't have any idea, because as a KMDA chairman, I only do the policy, man. But now, documents show that the Trinamool Congress-run KMDA or the Kolkata Metropolitan Development Authority was a strong backer of IVRCL. In December 2012, 4 months after IVRCL busted the deadline to finish construction, the KMDA gave a clean sheet to IVRCL. And in fact, blamed residents for the delay, saying the Hyderabad-based company was not at all responsible. Adding, as the reason for the delay was not fully due to the fault of the agency, no penal action was imposed. IVRCL, the company, would you say the company was at fault? Because they are not finding any fault in them. They are calling it an act of God. Definitely, it is unfortunate that they have called this. The company is, principally the company is liable because the site was of them. They were there during the construction and all these things. In Girish Park, the office of Sandhya Enterprises has shut down. It's run by Rajat Bakshi, related to Trinamool local MLA Smita Bakshi. Locals say Rajat Bakshi's company provided labour to IVRCL. स्मिता जी, मैं सामिया बोल रही हूँ टाइम्स नाउ से. स्मिता जी, आपसे बात करनी थी. ये पूरा जो ब्रिज कोलैप्स का मामला सामने आया है, इसमें जो रजत बख्शी है उनका नाम सामने आ रहा है, संध्या मणि प्रोजेक्ट का नाम सामने आ रहा है, ये क्या कनेक्शन है? वो आपके फैमिली मेंबर है क्या? ना, कोई फैमिली मेंबर नहीं है. दूर का कोई रिश्तेदार हो सकता है. हम लोग से कोई ये नहीं है रेगुलर बेसिस का. कभी कभी कोई मैंने कोई ओकेशन ओकेशन में हो जाता देखा. और फोन क्या कलकत्ता में क्या काम करते उसका जिम्मेदारी मेरा नहीं है. So is it possible the Trinamool-run city corporation gives the contract to IVRCL, which in turn gives a lower order contract to a Trinamool politician's relative? Can't be said for sure. But in Kolkata, the syndicate is a known reality. The syndicate are basically local goons with political contacts who run the entire construction business. We met a member of the syndicate by pretending to be prospective land buyers. प्रॉब्लम क्या क्रिएट करेगा जिससे आपका लेबर काम कर रहा है वो लोगों के साथ आगे मारपीट करेगा, या मान लीजिए स्टोन रास्ते पे गिराए हुए हैं वो स्टोन को लेकर बर्बाद करेगा. देखिए ऐसा हो ना, ऐसा भी होता है कि मैं सपोज आप मान लीजिए एक दीवार के नीचे की दीवार बनाए और देसी बम मार दिया. देसी बम ये सब प्रॉब्लम देगा. और ये सब सरकार को भी पता है, गवर्नमेंट का ही दिया हुआ है, तो कोई दूसरे का दिया हुआ नहीं है. गवर्नमेंट ही ये बनाया हुआ है, गवर्नमेंट ही ये लोगों सर पे चढ़ाया हुआ है. हम खुद सिंडिकेट में हैं, लेकिन हम लोगों को पसंद नहीं है. लेकिन आप क्या कीजिएगा, जंगल में रहना सिंडिकेट में है बोले तो.
हम खुद एक सिंडिकेट है हम लोग का, हम भी एक सिंडिकेट में है, तो क्या कीजिएगा, रहना पड़ेगा, जीना है तो भाई उन लोगों के साथ करना पड़ेगा। सिंडिकेट हो बोले तो इसका मतलब क्या है? जैसे हम लोग इस एरिया में एक सिंडिकेट है, यहाँ पर 6 सिंडिकेट है, तो एक ग्रुप सिंडिकेट हम लोग का भी है जिसमें हम लोग 40 बंदा है, तो 40 बंदा में एक हम भी है, इधर का जो भी प्रोजेक्ट बनता है। तो आपका सिंडिकेट जैसे आप बोले बोल रहे हो आपका सिंडिकेट है, तो ये ऑपरेट कैसा करते हैं? ये हम लोग जैसे ऑपरेट कर, जैसे यहाँ पर कोई प्रोजेक्ट हो रहा है तो हम लोग जाकर वहाँ पर जो बिल्डर है उसके साथ बात किए, भाई ये साइड हम लोग का एरिया में हम लोग काम करें, इसे मटेरियल हम लोग। टॉक अबाउट द सिंडिकेट एंड लोकल प्रॉपर्टी डीलर्स रिस्पॉन्ड विद अ सेंस ऑफ फियर एंड फोरबोडिंग। यूजिंग द कवर ऑफ लैंड बायर्स वी स्पोक टू सम। अगर सिंडिकेट का हिस्सा के खिलाफ करेंगे तो क्या होगा? झूठ झमेला होगा, ये झूठ झमेला पकड़ लीजिए। ये लोग क्या करता है, जो यहाँ का लोकल जो पॉलिटिकल जो नेता है जो वो आएगा आपके पास, बोलेगा ये 10 तो गरीब आदमी है जो काम कर रहा है, अब बिल्डर से लेंगे तो क्या होगा आपका, मतलब वो एक ही पैसा लेगा, हम लोग एक ही पैसा लेंगे, तो इन लोग के पास लीजिए ना, वो तो गरीब लोग रोजी रोटी करके खा रहे हैं, ये सब आपको समझाएगा फिर मारपीट सब करेंगे। हाँ, मारपीट कौन करता है? अगर मारपीट अगर नीचे वाला मिट जाता है आपस में तो मारपीट कोई नहीं करता है। Mayor of Bidhannagar, Sabyasachi Datta, is a Trinamool appointment for boomtown Kolkata suburbs like Rajarhat, Salt Lake and Newtown. On record, he's clearly irritated when we ask him about the syndicate, which he claims was a result of policies of the earlier left government. Is this not illegal to use force? And you know, because the syndicate people, we are told that they use force. If you don't listen to them, then agle din chori ho jata hai. Ab raat ko aapka jo material hai, unka chori ho jata hai. Ya wo desi bomb fekte hai. Ye aise sab log keh rahe hai. Jo victims hai, jo property builders hai, sab log humse baat kar rahe hai. Aur waise hi bol rahe hai ki aisa syndicate ye sab karte hai. Ye aapka bana hua cheez hai. ये टाइम्स नाउ का एकदम बनाया हुआ चीज़ है। टाइम्स नाउ ने आज तक, खुद टाइम्स नाउ से मैं पूछता हूँ आपको, अगर आपने, आपका घर है राजरहाट में? नहीं है। अगर आपका है तो आप कह रहे कोई प्रॉपर्टी डीलर ऐसा नहीं होगा राजरहाट में जो ऐसे सब कहते होंगे? ये आपका बनाया हुआ है, शायद कोई, शायद ही नहीं होगा, क्योंकि अगर कोई गरीब जाके अगर सर झुका के, पहले भी था, अभी हम लोग उसको चेंज कर दिए हैं, हम लोग उसको बोले हैं कि आपने अगर काम करना है सर झुका के जाके काम मांगिए, आप ईटा बालू गिट्टी देते हैं। किसको सर झुकाना है? सिंडिकेट वालों को? नहीं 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 नहीं, जो लोग सामान बेचते हैं वो लोग जाके, आप अगर बिल्डिंग बनाते हैं आपका पास जाके बोलते हैं कि दीदी हमने गरीब आदमी है, आपको अगर लेना है आप तो मार्केट से, उनको सर झुका के आना चाहिए हमारे पास और बोलना है कि हमसे ले ले। आपको अगर, आप तो मार्केट से खरीदना ही है, लोहा और सीमेंट हम लोग बेच नहीं सकते हैं क्योंकि लोहा हम लोग प्रोड्यूस नहीं करते और सीमेंट हम लोग देते नहीं है। और ये सिंडिकेट का जो गुंडाइज्म जो चल रहा है, ये आपका बनाया हुआ है, ये आपका बनाया हुआ है, गुंडाइज्म नहीं है, एकदम नहीं है, एकदम नहीं है। दूसरी बात है, we spoke to a lot of people, okay, so they, people are saying that both CPM as well as TMC, हर पार्टी का अपना सिंडिकेट है, और ये हद तक लोग कह रहे हैं कि आप जो है, आप राजरहाट न्यू टाउन में, दे आर सेइंग दैट यू आर द लीडर ऑफ द टीएमसी सिंडिकेट। देखिए, मेरा असेंबली में वोटर का साथ तो मुझे रहना है, आप जैसे आपका प्रेस का साथ रहते, आपका टाइम्स नाउ जो मांगेंगे आप वही कीजिएगा। आपको ब्रिज गिरा है, आप आ गए ईटा बालू में, ब्रिज बना है लोहा से, आप ईटा बालू में आ गए, तो क्योंकि आपका वोटर्स का आपका कॉन्स्टिट्यूएंसी है, क्योंकि वहां पे आपके लोग रहते हैं, तो इसीलिए आपको सिंडिकेट को सपोर्ट करना पड़ता है। देखिए, सिंडिकेट बोल के कोई सामान है नहीं, वो लोग है, लोग अगर कोई इमारती सामान, घर बनाने का सामान बेचते हैं, ये कोई इलीगल आइटम नहीं है, प्रोहिबिटेड आइटम नहीं है। कोई घर बनाने का सामान अगर बेचते हैं तो मैं उसके खिलाफ, तो आप सिंडिकेट के खिलाफ हो या उसके उसको सपोर्ट करते हो, आपका स्टैंड क्या है सिंडिकेट को लेके, आपका स्टैंड क्या है? सिंडिकेट बोल के मुझे तो कोई आइटम जानते नहीं है, ट्रेड लाइसेंस मिलता है तो ईटा बालू गिट्टी का या बिल्डिंग मटेरियल्स का, सिंडिकेट बोल के आज तक कोई, अभी तो आप सिंडिकेट को एक्सप्लेन कर रहे थे ना कि सिंडिकेट बोले तो ये जो सामान पूछ रहे, मैं वही, आप ये जो बोलते हैं, हाँ, ये जो सिंडिकेट है, आप उसको सपोर्ट करते हो ऐसे लोगों को या आप उनको, उनके खिलाफ?
मैं एक शब्द में आपको बता देना चाहता हूँ कि ये सिंडिकेट का जो शब्द है ये मीडिया खास करके आप लोग का कुछ मीडिया का बनाया हुआ चीज़। आपके सर आपके राजरहाट न्यू टाउन एरिया में ही लोग इसके बारे में कहते हैं, सबको पता है, आपको भी पता है और सब बोलते हैं, सब सब दवाइयेगा, सब के लोकल मीडिया ही रिपोर्ट कर रहे हैं कि स्मिता बख्शी, संजय बख्शी, रजत बख्शी, बॉबी हकीम, ये सारे लोग देवर द सब कॉन्ट्रैक्टर्स, देवर डीलिंग विद अ पर्टिकुलर कंपनी अंडर द IVRCL, ये सब क्या है, आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? हम नहीं कह रहे, ये आपके ओन मीडिया, स्टेट मीडिया इज सेइंग दिस। देखिए, आपने जितना दिखाना है आप दिखा सकते हैं, शायद इसमें आपका TRP भी नहीं बढ़ेगा, और TRP बढ़ेगा तो मेरे साथ मैं खुश रहूंगा कि टाइम्स नाउ दूसरे मीडिया का जरिया। No, I'm asking a valid question. It is not a valid question because स्मिता बख्शी, संजय बख्शी और बॉबी हकीम doesn't supply all these materials, neither they are not the subcontractor. No. Smita Bakshi, Sanjay Bakshi and Bobby Hakim, I know them personally very well. They are not the suppliers, neither they are the contractors. Whoever is doing the contractor, they should be punished. If they have done the bad thing, they should be punished. So, in such a scenario, when this Narada has come out and the flyover collapse and so many allegations being hurled at the TMC, you're still very sure that your party is really going to fare well these elections? Absolutely. Because Times Now cannot lose us. At one stage, he tries to justify it and is clearly more than aware of it, proudly talking about how he gives the syndicate advice. Agar koi gareeb jaake agar sar jhuka ke pehle bhi tha, अभी हम लोग उसको चेंज कर दिए हैं, हम लोग उसको बोले हैं कि आपने अगर काम करना है सर झुका के जाके काम मांगिए, आप ईंटा बालू गिट्टी देते हैं। किसको सर झुकाना है? सिंडिकेट वालों को? नहीं, जो लोग सामान बेचते हैं वो लोग जाके, आप अगर बिल्डिंग बनाते हैं आपका पास जाके बोलते हैं कि दीदी हमने गरीब आदमी है, आपको अगर लेना है आप तो मार्केट से उनको सर झुका के आना चाहिए हमारे पास और बोलना है कि हमसे ले ले, आपको अगर आप तो मार्केट से खरीदना ही है। Later, after the interview is over, we get him on tape talking about why he turns a blind eye to the syndicate. In turn, he says the construction mafia works for him during the elections. Times Now is airing this part recorded secretly because it exposes the ugly reality. इन लोगों को पता है कि एक दिन करूंगा तो 4.5 साल 4 साल 364 दिन रिन्यू करा लूंगा MLA हम लोग का साथ। 4 साल 364 दिन हम लोग का MLA साथ देगा, हम लोग फिर 4 साल 364 दिन अपना शांति से कमाऊंगा, एक दिन MLA के लिए करेगा। एकदम जी जान दे कर रहे, आज तक मेरे असेंबली में मैं 10 रुपया खर्चा नहीं किया हूँ, मैं कैंडिडेट आज नॉमिनेशन दे चुका हूँ, 10 रुपया खर्चा नहीं किया हूँ, सिर्फ मैं 10,000 रुपया खर्चा किया हूँ मेरा नॉमिनेशन को BCRC कटवाने के लिए। नहीं तो खर्चा किस चीज की होता है? खर्चा आपका वॉल राइटिंग, आपका होर्डिंग, बैनर, पोस्टर, ये सब वो लोग कर रहे हैं। हाँ, वो लोग कर रहे हैं, आराम से कर रहे। तो आपका तो कुछ खर्च करना ही नहीं। मैं इसीलिए बोल रहा हूँ, मेरा अपना गाड़ी का डीजल, मेरा अपना नॉमिनेशन, और थोड़ा बहुत जो गरीब है, एकदम गरीब जगह है उसमें थोड़ा बहुत कोई पोलिंग डे का खर्चा, ये सब मिला के 7 से 10 लाख रुपया लगेगा, नहीं तो एक इलेक्शन करने में कम से कम 50-60 लाख रुपया लगता है। तो इसीलिए आप बोल रहे हो कि इतना 16 जितना मुझे मिला है वो तो मुझे जो बचेगा मैं तो अपने अकाउंट में फिर ट्रांसफर करा। तो सारी सिंडिकेट लड़कों को पता है कि आप उनको सपोर्ट करते हैं? जी हाँ। तो वो आपको सपोर्ट करते हैं? एकदम खुलेआम कर रहे हैं, खुलेआम कर रहे हैं। तो ये जो 20,000 आपने जो कहा ना कि 20,000 लोग हैं, ये 20,000 लोग कौन है? लाइक टोटली दे आर फ्रॉम द रेसिडेंट्स ऑफ दैट एरिया। ये 20,000 लोग इतना बड़ा है, वहाँ का वोटर है, बोलो टोटली वोटर है 20,000 5 पकड़ लीजिए। आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी में कितने लोग हैं? 2,25,000 उसमें 20,000 यस 20,000 यस सिंडिकेट मेंबर्स आते हैं यस सारे लोग जो आपके ही सिंडिकेट के लोग है ना। आपके जैसे आप कह रहे हैं कि 20,000 लोग हमारे लोग हैं, आपके ही सिंडिकेट के लोग कह रहे हैं कि हम जाके आपको पैसे देते हैं,
एक आदमी बोल दे, एक आदमी बोल दे, मैं नॉमिनेशन करके जरूर पकड़ लू। देखिए मैं तो आपको कोई भी सिंडिकेट का आदमी आप कह रहे कि नहीं बोलेंगे आपके खिलाफ, सवाल ही नहीं है। मैं मुझे अपने असेंबली में भी जीतना है, आप मुझे जो भी बोलिए मुझे तो असेंबली में जीतना है। मुझे असेंबली में जीतने के लिए मुझे तो 20,000 आदमी का वोटर के पास जाऊंगा ना, मैं 20 आदमी जो एलिट सोसाइटी है उसके पास जाऊंगा, क्योंकि 20 आदमी में तो 12 आदमी वोट कर दी बोलेंगे नो नो इट इज वेरी हॉट सी, अपने वाइफ को बुलाकर बोलेंगे दे आर डूइंग वेरी इलीगल थिंग्स। The syndicate is Kolkata's best known and worst kept secret. In February, Justice Dipankar Gupta of the Calcutta High Court told the Mamata government, and I quote, "Ask your police to take strong measures against the syndicate Raj. The situation is so alarming that members of syndicates are not even sparing Calcutta High Court." But in a city where a mayor boasts about how the syndicate helps him and he helps them, what really can people expect? The Trinamool says there's no link between the syndicate and the flyover tragedy. But whatever name it goes by, can Mamata Banerjee deny the syndicate has flourished under her? A report compiled by Prema, Tamal and Samia. Four Times Now.